नमस्कार दोस्तों, बीपी न्यूज़ लाइव के में आपका स्वागत है। आज हमारे भैया आए हुए हैं जिन्हें बलगम को समस्या है, जानते हैं क्या नाम उनका, क्या दिक्कत हो, कहाँ रहते हैं, क्या नाम है आपका? नंदू। कहाँ घर है आपका? बंथरा। बंथरा। क्या समस्या हो रही है? बलगम था। बलगम। कितने दिन हो गए? 10 दिन। 10 दिन हो गए। तो जैसा कि नंदू जी बता रहे हैं, इनको बलगम समस्या हो रही है। मैं इनको अपनी बीपीएम कंपनी का कफ सिरप दे रहा हूँ। इसको सेक करके सुबह दोपहर शाम 2 ढक्कन चौसा गुनगुने पानी से लेना है, घुल घुल कर पीना है। इससे इनकी बलगम जो समस्या है धीमे धीमे खत्म हो जाएगी। यह हमारा ऑफिशियल चैनल है, इस वीडियो को शेयर करें, इसमें सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो आगे आते रहेंगे। अपना सपोर्ट हमें बना रखिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।